हेलो फैमिली, कैसे हैं आप सब। ममता की लाडो मिनी ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। गाइज ये हमको देख लीजिए, सुबह के 9 ही बजे 10 बज रहे हैं, लेकिन गाइज एकदम बारिश हो रही, क्योंकि भूले नहीं, इस बार नौतपा पता ही नहीं चला। गाइज ये देखिए एकदम मस्त मस्त बारिश हो रही, ठंडी ठंडी। ये देख लीजिए गाइज एकदम मस्त बारिश हो रही है। गाइज अभी सुबह का 9 ही बजा है, एकदम मस्त मज़ा आ गया। ये देख लिए कैसी ठंडे ठंडे बारिश हो रही है और मौसम भी ठंडा हो। ये देख लीजिए गाइज, ये देखिए पेड़ पौधे भी कितने हरे जगमगा रहे। ये देखिए कितनी मस्त बारिश हो रही है और बारिश का आनंद गाइज सभी लोग ले रहे हैं अपने अपने बालकनी से खड़े होकर। ये देख लीजिए गाइज मस्त बारिश शुरू हो गई। सुबह सुबह बारिश होना कितना अच्छा लगता है। ये देख लीजिए। बाय बाय गाइज, फिर मिलते हैं नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में।